अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आज आया हूँ जे रशीद पे। काफ़ी सर्च करने के बाद मुझे लगा कि मुझे यहीं से अपनी गाड़ी के टायर चेंज कराने चाहिए। मैंने काफ़ी सारी मार्केट रिसर्च की और उसके बाद मुझे ये लगा कि यही बेस्ट ऑथराइज्ड योकोहामा के डीलर हैं और भी इनके पास डिफरेंट टायर्स हैं जो बेस्ट हैं और इसके साथ साथ ओरिजिनल है, जो सबसे बड़ी बात है। तो यू गेट वैल्यू फॉर मनी एज वेल और सेटिस्फेक्शन कि आपके पास एक ओरिजिनल चीज़ आपकी गाड़ी में लग रही है। और ये बहुत बड़ी बात है कि आप पैसे भी दे रहे हैं और फिर कुछ लोग आपको ओरिजिनल चीज़ नहीं भी लगा के देते, लेकिन इनकी ये चीज़ की गारंटी और इस बात की मुझे बड़ी खुशी है। और मैं भी आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जे रशीद आएँ और अपनी गाड़ी में अच्छे अच्छे टायर लगवाएं और उसकी राइड को एंजॉय करें।